Ode to Intimations of Immortality by William Wordsworth. There was a time when meadow, grove, and stream, the earth and every common sight, to me did seem appeared in celestic light, the glory and the freshness of a dream. It's not now as it hath been of yore. Turn wheresoever I may by night or day. The things which I have seen, I now can see no more. एक समय था जब मैं प्रकृति को यहाँ तक कि उसके सबसे साधारण हिस्सों को भी ऐसे देखता था जैसे वह स्वर्गीय प्रकाश से, सेलेस्टिक लाइट से चमक रहा हो, एक सपने की तरह चमकदार, सुंदर और नया। लेकिन अब मेरे लिए ऐसा नहीं है। अब मैं जहाँ भी देखता हूँ, रात में या दिन में, मैं वो चीज़ें नहीं देख पाता जो मैं पहले देखता था। The rainbow comes and goes, and lovely is the rose. The moon doth with daylight look around her when the heavens are bare. Waters on a starry night are beautiful and fair. The sunshine is a glorious birth, but that I know, wherever I go, that there hath passed a glory from the earth. रेनबो दिखाई देती है और गायब हो जाती है। गुलाब सुंदर होते हैं। चांद साफ आसमान में खुशी से चारों ओर देखता है। सितारों को सितारों को प्रतिबिंबित करने वाला पानी बेहद प्यारा होता है और हर सूर्योदय एक शानदार नई शुरुआत है। और फिर भी मुझे पता है कि चाहे मैं कहाँ भी घूमूं, कोई चमकता हुआ प्रकाश इस दुनिया को छोड़कर चला गया है। Now while the birds thus sing a joyous song, and while the young lambs bounds as to the taboo sound, to me alone there came a thought of grief. A timely utterness gave that thought relief. आज जब मैंने बसंत के पंछियों को खुशी से गाते हुए सुना और नए मेमनों को इधर उधर उछलते हुए देखा जैसे कि वह डोल की थाप पर नाच रहे हो, तो मेरे मन में एक शोकपूर्ण विचार आया। मैंने जल्द ही इस विचार को व्यक्त किया, जिससे मुझे बेहतर महसूस हुआ और अब मैंने अपनी ताकत वापस पा ली है। Now I again am strong. The cataracts blow them trumps from the steep. No more shall grief of mine this season wrong. I hear the echoes through the mountains thrown. मैंने अपनी ताकत वापस पा ली है। पहाड़ों पर चढ़ने तरी की आवाज़ जैसी आवाज़ करते हैं। मैं दुखी होकर प्यारे बसंत का अपमान करना बंद कर दूंगा। मैं पहाड़ों की गूंज सुन सकता हूँ। The winds come to me from the fields of sleep, and all the earth is gay. Land and sea give themselves up to jollity, and with the heart of May doth every beast keep holiday. The child of joy shout round me. Let me hear their shouts, so happy shepherd boy. हवाएं सपनों की भूमि से सीधे आती हुई लगती है और पूरी दुनिया खुश है। भूमि और समुंदर, अर्थ और समुंदर समान रूप से खुश है और हर जीवित प्राणी मई की खुशी साझा करता है। तुम खुश बच्चे खुशी से चलाओ और मुझे भी तुम्हें चलाते हुए सुनने दो। तुम खुश मिजाज जुबा चरवाहे लगते हो। Ye blessed creatures, I have heard thee call, ye to each other make, I see the heavens, I laugh with you in your jubilee. My heart is at your festival, my head hath its coronal. The fullness of your bliss I feel it all. तुम भाग्यशाली पवित्र जीवित प्राणियों, मैंने तुम्हें एक दूसरे को पुकारते हुए सुना है। मैं देख सकता हूँ कि जब तुम
जश्न मना रहे हो तो स्वर्ग भी तुम्हारे साथ हंस रहा है। मेरा दिल तुम्हारे साथ आनंदित होता है और मेरा सिर तुम्हारी खुशी से सराबोर होता है। मैं तुम्हारी खुशी को पूरी तरह से महसूस करता हूँ। O evil day, if I were sullen while earth herself is adorning this sweet May morning, and the children are calling of every side. In a thousand valleys, for far and wide, fresh flowers, while the sun shines warm. ये वास्तव में एक भयानक बात होगी अगर मैं उदास हो जाऊं, जबकि दुनिया इस खूबसूरत मई की सुबह में खुद को इतनी खूबसूरती से सजा रही है, और जब हर जगह बच्चे दुनिया भर में हजारों घाटियों में फूल चुन रहे हैं, और जब सूरज चमक रहा है and the baby leaps up on his mother's arm. I hear with joy, I hear, but there's a tree of many, one, a single field which I have looked upon. Both of them speak of something that is gone. The pansy at my feet, though the same tale repeat, whether it flood the visionary gleam, where it is now, the glory and the dream. और छोटे बच्चे अपनी माताओं की बाहों में उछल रहे हैं। मैं ये सब उत्सव खुशी से सुनता हूँ, लेकिन दुनिया के सभी पेड़ों में से एक पेड़ है, एक मैदान है जिसे मैंने कभी नहीं देखा था। दोनों मुझे याद दिलाते हैं कि मेरे लिए कुछ खो गया है। मेरे पैरों के बाद जो छोटा सा फूल मैं देखता हूँ वह मुझे यही बताता है, वह पारलौकिक रोशनी कहाँ चली गई जिसे मैंने कभी देखा था। वह चमकदार दृष्टि अब कहाँ है। Our worth is but a sleep and a forgetting. The soul that rises with us, our life's star, hath had elsewhere its setting, and cometh from afar, not in entire forgetfulness, and not in utter nakedness. जब हम जन्म लेते हैं तो ऐसा लगता है कि हम सो जाते हैं और भूल जाते हैं कि हम कहाँ से आए हैं। हमारी आत्माएं जो हमारे साथ जन्म लेती है छोटे सूरज की तरह उगती है, एक अलग दूर की दुनिया से धरती पर आई है। हम इस दुनिया में पूरी तरह से भूल कर नहीं आते कि हम यहाँ कहाँ से आए हैं, और हम यहाँ खाली स्लेट के रूप में नहीं आते हैं, but trailing clouds of glory do we come from God, who is our home. Heaven lies about us in our infancy. Shades of the prison house begin to close upon the growing boy, but he beholds the light, and whence it flows he sees it in his joy. The youth who daily father from the east must travel still is nature's priest. और हम यहाँ खाली स्लेट के रूप में नहीं आते हैं। जब हम भगवान के साथ अपने मूल घर से धरती पर आते हैं तो हम अपने साथ पवित्र प्रकाश के बादल लाते हैं। जब हम बच्चे होते हैं तो हम अपने चारों ओर स्वर्ग देखते हैं, लेकिन जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं आदत और परिचितता की जेल जैसी छायाएं उनके चारों ओर खिंचने लगती है। हालांकि कुछ समय के लिए वह अभी भी स्वर्ग की रोशनी देख सकते हैं, और वह यहाँ से ये कहाँ से आती है और इसका आनंद महसूस कर सकते हैं। यहाँ तक कि जब एक युवा व्यक्ति बड़ा होता है और स्वर्ग में अपने मूल से दूर होता जाता है, तब भी वह प्रकृति के धर्म का एक पवित्र व्यक्ति होता है। And by the vision splendid is on his way attended. At length the man perceives it die away and fade into the light of common day. Earth fills her lap with pleasures of her own journeyings she hath in her own natural kind, and even with something of a mother's mind. तब भी वह प्रकृति के धर्म का एक पवित्र व्यक्ति होता है, उसके साथ उसके स्वर्गीय दर्शन होते हैं। लेकिन आखिरकार जब वह व्यसक को जाता है
तो वह विशेष प्रकाश फीका पड़ जाता है और वह सब कुछ संसारिक और सामान्य लगता है। पृथ्वी अपने ही तरह के आनंदों से भरी हुई है और इसकी अपनी प्राकृतिक लालसाएं हैं। And no unworthy aim, the homely nurse doth all she can to make her foster child, her inmate man, forget the glory she hath known, and that imperial palace whence she came. एक नेक इरादे वाली माँ की तरह परवाह करने वाली पृथ्वी मनुष्यों को जो एक साथ उसके बच्चे और कैदी उन सुंदरियों को भूलने के लिए अपनी पूरी कोशिश करते हैं जिन्हें वह कभी देख सकते थे और जिस स्वर्ग से वह आए थे। Behold the child among his newborn blesses, a 6 years darling of a pygmy size, she where mid-work of his own hand he lies, fretted by sallies of his mother's kisses, with light upon him from his father's eyes. See at his feet some little plan or chart, some fragment from his dream of human life. छोटे बच्चों को उसके नए नए सुखों के बीच देखे, एक प्यारा सा लड़का सिर्फ 6 साल का और नन्हा सा, देखे कि वह अपने खिलौनों के बीच कहाँ बैठा है। उसका चेहरा उसकी माँ को चुम्बनों से ढका हुआ है और उसके पिता की स्नेह भरी निगाहें उस पर टिकी हुई है। देखे कि वह फर्श पर क्या खेल रहा है। Shaped by himself with newly learned art, a wedding or a festival, a mourning or a funeral, and this hath now his heart. जीवन के बारे में अपनी बचकानी समझ का कुछ अंश जिसे वह अपने नए कौशल के साथ खेल रहा है। वह नाटक कर रहा है, शादियों और पार्टियों, दुखों को का अभिनय कर रहा है। कभी एक में उछलता है तो कभी दूसरे के बारे में गाता है। And unto his he frames his song, then will he fit his tongue to dialogues of business, love or strife. But it will not be long ere this be thrown aside, and with new joy and pride the little actor cons another part, filling from time to time his humorous stage with all the persons down to past age that life brings with her in her page, as if his whole vocation were endless imitation. बाद में वह व्यापार या प्रेम या युद्ध की दुनिया में से जुड़े खेल खेलेगा, लेकिन ज़्यादा समय तक नहीं। जल्द ही वह उन खेलों को भी एक तरफ फेंक देगा और गर्व से एक अभिनेता की तरह वह एक और भूमिका निभाएगा। मानव जीवन के हर अनुभव से गुजरने का नाटक करेगा। बुढ़ापे तक ऐसा लगता है कि जैसे उसका पूरा उद्देश्य वस्तुओं द्वारा की जाने वाली सवा अलग अलग चीज़ों की नकल करना है। Those whose exterior semblance doth believe their soul's immensity, though best philosopher who yet dost keep the heritage, though I among the blind that deaf and silent readest the eternal deep, haunted forever by the eternal mind, mighty prophet, see blessed or on whom those truths do rest. तुम्हें छोटे बच्चे जिसका छोटा शरीर तुम्हारी आत्मा को विशालता को प्रकट नहीं करता, तुम विद्वानों में सबसे बुद्धिमान जिसका अभी भी स्वर्ग से संबंध है और जो अभी भी वह देख सकता है जिसे वास्तव नहीं देख पाते, जबकि तुम चुपचाप अपने चारों ओर के गहरे रहस्यों को देखते हो, हमेशा ईश्वर की उपस्थिति से घिरे रहते हो। तुम शक्तिशाली सत्य कहने वाले, तुम पवित्र पैगंबर, तुम वह सब कुछ देख सकते हो जिसे खोजने में एक वास्तव अपना पूरा जीवन लगा देता है, केवल एक ऐसे अंधेरे में खो जाने के लिए जो मौत जैसा है।
which he are tolling all our lives to find in darkness lows the darkness of the grave, though over whom the immorality broods like the day a master or a slave, a presence which is not to be put by, though little child, that glorious in the might of heaven born, freedom on the wings height. लेकिन तुम जो अभी भी अपनी आत्मा की उत्पत्ति से इतने करीब से जुड़े हुए हो कि अमरता तुम्हारे ऊपर सूरज की तरह मंडराती है, जहाँ एक मालिक की तरह एक नौकर के ऊपर एक शक्तिशाली उपस्थिति जिसे अनदेखा नहीं किया जा सकता, तुम छोटे बच्चे अभी भी उस शक्ति से चमक रहे हो जो स्वर्ग तुम्हारी आत्मा में चमकती। By with such earnest plans, though provoke the years to bring the inevitable joke, thus blindly with their pluснess at strife, full soon their souls shall have her earthly fright, and custom lie upon thee with a weight, heavy as frost and deep almost as life. आखिर तुम व्यस्तता के बारे में ये सारे खेल क्यों खेलते हो? बड़े होने की जल्दी में और जो कुछ तुम्हारे पास अभी है उसे खोने की। तुम अपने पवित्र सौभाग्य को ये सब अनजाने में नुकसान क्यों पहुंचाते हो? आपकी आत्मा जल्द ही रोज़मर्रा की सांसारिक चीज़ों के बोझ से दब जाएगी और आदत आपको भारी बर्फीले पाले की तरह कुचल देगी और आपके जीवित रहने के साथ साथ जे और भी गहरी होती जाएगी। Oh joy that in our embers is something that doth life, that nature that remembers what was so fugitive. The thought of our past years in me doth breed perpetual benediction, not indeed for that which is most worthy to be blessed, delight and liberty, the simple creed of childhood, whether busy or at rest. शुक्र है कि हमारे बचपन के पुराने सपने के जले हुए अवशेषों में अभी भी कुछ चिंगारी जल रही है और प्रकृति की सुंदरता हमें गौरव के उन क्षणभंगुर क्षणों को याद करने की अनुमति देती है। अपने बचपन के बारे में सोचने से मुझे लगातार धन्य महसूस होता है और न केवल उन अच्छे और योग्य गुणों के लिए जैसे कि मस्ती और स्वतंत्रता जो बचपन के दिनों की पहचान है। When new fledged hope still fluttering in his breast, not for these I raise this song of thanks and praise, but for those obstinate questionings of sense and outward things falling from us, vanishing blank misgiving of a creature moving about in words not released. जो बचपन के दिनों की पहचान है, जब बचपन की आशावाद और उम्मीद के लिए नहीं, ये भी भावनाएं नहीं हैं जिनके लिए मैं गीत गाता हूँ, बल्कि जिस तरह से मैंने कभी जिद करके रोज़मर्रा की दुनिया पर सवाल उठाए थे, उस भावनाओं के लिए जो मुझे निश्चितताओं के दूर होने और गायब होने का एहसास था। जिस तरह से एक बच्चे के रूप में मैं अभी भी रोज़मर्रा की चीज़ों से परे देख सकता हूँ और रहस्य की दुनिया में चल सकता था। High instinct before which our mortal nature did tremble like a guilty thing surprised, but for those first affections, those shoddy recollections, which be they what they may, are at the fountain light of all our day. पवित्रता की मेरी सहज भावना मेरी रोज़मर्रा की निष्ठाओं को हिला देती थी, जैसे कोई प्राणी किसी चीज़ से बचने की कोशिश करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया हो। मैं दुनिया के लिए मानवता की पहली प्रेम भावनाओं और उस प्रेम की हमारी धुंधली यादों के लिए आभारी हूँ। भले ही वह यादें अब धुंधली हो, लेकिन वह अभी भी चमकदार खुशी का झरना है और मार्गदर्शक प्रकाश है, जिसके द्वारा हम अब जो कुछ भी देख रहे हैं उसे समझ सकते हैं।
And that a master light of all our seeing uphold us, cherish, and have power to make our noisy ears see moments in the wing of the eternal silence, truths that wake to perish, never which neither listeners nor mad endeavor, nor man, nor boy, nor all that is at enmity with joy can utterly abolish or destroy। वह यादें हमारा समर्थन करती है, हमारी देखभाल करती है और हमें दिन प्रतिदिन के जीवन की सभी अराजकता की परिप्रेक्ष्य में रहने की अनुमति देती है, जिससे अनंत काल की तुलना में वर्ष छोटे लगते हैं। एक बार जब हमने बचपन में अनंत काल को समझ लिया तो इसका सत्य हमारे साथ रहता है और कभी नहीं जाता। ना तो ना ही प्रयास, ना ही व्यस्तक और ना ही बच्चा, यहाँ तक कि वह सब कुछ जो खुशी का विरोध करता है, स्वर्ग की हमारी पहली यादों में से पूरी तरह से छुटकारा नहीं दिला सकता। Hence, in a season of calm weather, though inland far we our souls have sight of that immortal sea which brought us hither, can in a moment travel thither and see the children sport upon the shore and hear the mighty waters rolling evermore. Then sing ye words, sing a joyous song। इस प्रकार शांतिपूर्ण क्षणों में भले ही हम अपने बचपन के दृश्यों से बहुत दूर हो, हम अभी भी अनंत काल के महासागर की एक झलक पा सकते हैं जो हमारी आत्माओं को यहाँ लाया है। हम एक पल में वहाँ जा सकते हैं और उस महासागर के तट पर बच्चों को खेलते हुए देख सकते हैं और उसके पानी की अनंत गड़गड़ाहट सुन सकते हैं। तो आगे बढ़ो और खुशी से गाओ पंछियों। And let the young lambs bond as to the tabor sound. We in thought will join your throne, yet that pipe and yet that play, yet that through your hearts today feel the gladness of the May। तो आगे बढ़ो और खुशी से गाओ पंछियों, और आगे बढ़ो और ऐसे उछलो जैसे तुम डोल के संगीत पर नाच रहे हो मेमनों। हम बड़े लोग भी अपने मन में आप सभी के साथ शामिल होंगे जो गाते और बजाते हैं, जो अभी भी वास्तव में बसंत के आनंद में डूबे हुए हैं। What though the radiance which was once so bright be now forever taken from my sight, though nothing can bring back the horror or splendor in the grass or glory in the flower, we will grieve not, rather find strength in what remains behind। तो क्या हुआ अगर वह पवित्र प्रकाश जो मैं हर चीज़ में देखता था वह मुझसे हमेशा के लिए दूर हो गया है। भले ही कुछ भी उस समय को वापस नहीं ला सकता जब हम व्यस्त घास और फूलों की स्वर्गीय सुंदरता से चमकते हुए देख सकते हैं। हम शोक नहीं करेंगे, इसके वजह हम उन सभी चीज़ों से ताकत हासिल करेंगे जो हमारे पास है। In the primal sympathy which having been must ever be in the soothing thoughts that spring out of human suffering, in the faith that looks though death, in years that bring the philosophic mind, and oh ye fountains, meadows, hills and groves, for both not any shivering or our loves, shivering of our loves, yet in my heart of hearts I feel you my। प्रकृति से हमारे मौलिक संबंध से जो वास्तव में कभी ख़त्म नहीं होता, जब हम दर्द सहते हैं तो हमें जो सांत्वना मिलती है उससे हमारे इस विश्वास से कि मृत्यु अमर आत्मा का अंत नहीं है, हमारे जीवन के लंबे वर्षों से जिसने हमें दार्शनिकों की तरह सोचना सिखाया है। और रो तुम झरने, खेत, पहाड़, जंगल, भगवान ना करे कि हम कभी एक दूसरे से प्यार करना बंद कर दें। मैं अभी भी अपनी आत्मा के सबसे गहरे हिस्सों में आपकी शक्ति को महसूस करता हूँ। I only have relinquished one delight, to live beneath your more habitual sway. I love the brooks which turn them channels free, even more than when I trip lightly as they. The innocent brightness of a new-born day is lovely yet। मैंने वास्तव में हर समय उस शक्ति को महसूस करना छोड़ दिया है।
मुझे अब बहती हुई नदियाँ और भी ज़्यादा पसंद है। जितना मुझे तब पसंद था जब मैं उतनी ही आसानी से और खुशी से नाचता था जितना वह करते थे। सूर्योदय की ताज़ा चमक अभी भी मेरे लिए सुंदर है। The clouds that gather round the setting sun do take a sober coloring from an eye that hath kept watch o'er man's mortality, and other days that bean and other palms are born. और सूर्यास्त के समय बादल मुझे और भी गहरे लगते हैं क्योंकि अब मैं मृत्यु को समझ गया हूँ। मैं अब एक अलग खेल खेल रहा हूँ जो मैं बचपन से खेलता हूँ और अलग पुरस्कार जीतने की उम्मीद कर रहा हूँ। Thanks to the human heart by which we live, thanks to its tenderness, its choice and fears, to me the meanest flower that blows can give, thoughts that do often lie too deep for tears. उन गहरी उन गहरी भावनाओं के लिए धन्यवाद जिनके द्वारा सभी लोग अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं। दिल के स्नेह, उसकी खुशियाँ और उसके डर के लिए धन्यवाद। मैं अभी भी सबसे साधारण छोटे फूल को देख सकता हूँ और गहराई से प्रभावित हो सकता हूँ।